हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर हमने ले लिए हैं 1 कप भुने हुए चने। चने वैसे भी टेस्टी भी होते हैं, हेल्दी भी होते हैं। चने लोग भिगो के खाते हैं, भून के खाते हैं, छिलके उतार के खाते हैं। और ये भुने हुए चने में मसाले, नमक, हल्दी, मिर्च, लहसुन का पेस्ट लगा के आप डब्बे में रख सकते हैं। उसको नमकीन की तरह आप खा सकते हैं। हम लोग तो इसे बहुत ऐसे खाते थे, भून के मसाले लगा के रख लेते थे। तो आप जिस तरह से चने खाइए, चने अच्छे ही होते हैं। गर्मियों में ज़्यादातर लोग इसे ग्राइंड करके रख लेते हैं और इसे पानी में घोल के पीते हैं। पेट के लिए बहुत ठंडा होता है। तो हम इसे एक साइड में रखेंगे और चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ हमने 1 कटोरी छोटी वाली से सफ़ेद तिल ले लिए हैं और इन्हें अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर इन्हें अच्छी तरह से भूनेंगे। सफ़ेद तिल को, तिल भी एक हेल्दी चीज़ है जिसे हम सर्दियों में ही खाते हैं। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से भून चुकी है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम ही पैन में हम उसी सेम कटोरी से हम अलसी डाल देंगे। इनको भी चलाते हुए अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जब तक ये भून जाएंगे ना तो अपने आप ही चटकने लगते हैं और इसका मुंह धीरे धीरे खोलने लगता है। देखिए कितने अलसी डांस कर रही है। तो ऐसे कितने सारे बाहर भी निकल गए थे। तो भून चुके, अब गैस को बंद कर देंगे और इन्हें भी प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम निकाल लिए हैं प्लेट में, दोनों को निकाल लेंगे। इसमें नहीं छोड़ेंगे वरना ज़्यादा डार्क हो जाएगी। अब देखिए दोनों तिल और अलसी को निकालने में जब ठंडी हो जाएगी तब देखते हैं क्या करना है। और यहाँ पर हम जो चने लिए थे उनको भी इसी में डाल देंगे। आप कम ज़्यादा जितना चाहे उतना बना सकते। हमने 1 कप चने लिए थे और आधा कप के मेजरमेंट से हमने सफ़ेद तिल और अलसी लिए थे। ऐसे आप वैसे तो हर चीज़ खाते ही हैं, अलग अलग खाते हैं। एक में खाएं, अलग अलग खाते हैं बात दूसरी। अगर ये चीज़ें एक में मिला के खाएंगे तो इसकी जो हमें हमारे शरीर को जो प्रोटीन मिलती है वो अच्छी होती है। तो देखिए हमने उसी कप से, पूरा भरा नहीं है, थोड़ा सा कम है, गुड़ ले लिए हैं और गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिए हैं। तो आप चाहें तो यहाँ पर शक्कर ले सकते हैं, चीनी ले सकते हैं, लेकिन गुड़ सबसे अच्छी होती है, नुकसान नहीं करती है। तो यहाँ पर हम गुड़ लेंगे और ये ठंडे हो चुके हैं तिल और अलसी को। चने तो पहले के ही भुने हुए थे। अब एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें हम पहले गुड़ को डाल देंगे। क्योंकि गुड़ थोड़े से बड़े बड़े टुकड़ों में है तो पहले हम नीचे गुड़ को डाल देंगे और उसी मिक्सर में हम ये जो चने हैं, अलसी और तिल, इनको भी डाल देंगे। आप चाहें तो कुछ कम कर सकते हैं या कुछ एक्स्ट्रा डाल सकते हैं, लेकिन हम इसमें यही 3 चीज़ें ही डालेंगे और एक गुड़, सारे एक ही में डाल देंगे और इन्हें अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। जब कहते हैं ना कि हमारे जब 60 साल के लोग हो जाते हैं, 40 के हो जाते हैं तो हड्डियों से आवाज़ आने लगती है, लेकिन आजकल तो 30+ के लोगों को ही इतनी सारी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस तरह से अगर आप बना के और एक डब्बे में स्टोर करके रख लेंगे तो हमारी हड्डियों के लिए, हमारे पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। इसमें प्रोटीन भरपूर होते हैं क्योंकि इसमें कोई एक्स्ट्रा चीज़ें हैं नहीं, सब कुछ हम वैसे भी खाते हैं और ऐसे खाते हैं। देखिए हमने बारीक पेस्ट बना लिए हैं और गुड़ जो हम ग्राइंड किए हैं ना, उससे कोई ऐसा मत सोचिए कि जल्दी ख़राब हो जाती है, कि बिल्कुल पाउडर ही बना है। क्योंकि आप इसको हम जितना लंबा टाइम रख सकते हैं आप रख सकते हैं, क्योंकि ख़राब बिल्कुल ही नहीं होगा, क्योंकि हम ये चीज़ें भुने थे और गुड़ भी है, उससे कोई ख़राब नहीं होगा। इससे सलाब वगैरह नहीं आएंगे, इसमें अच्छी रहेगी। और इन डब्बों में अच्छी तरह से सारे हम डाल के रख देंगे। डब्बा आपका एयर टाइट होना चाहिए और इन्हें धीरे धीरे दाबते हुए सारे अच्छी तरह से रख देंगे। आप थोड़ा थोड़ा बना के यूज कर सकते हैं या ज़्यादा बना के खा सकते हैं। देखिए हमने एक डब्बे में डाल ली हैं। आप इसको चाय के साथ, दूध के साथ, पानी के साथ सुबह ले सकते हैं, शाम को ले सकते हैं, जब दिल करे आप वैसे खा सकते हैं। और इन्हें धीरे धीरे दाब के अच्छी तरह से डब्बे में रख देंगे
और जब कट कट की हड्डियों से आवाज़ आती है, जैसे हम उठते हैं बैठते हैं ना, तो ये आप खाइए, बना के देखिए, बहुत अच्छी है, टेस्टी भी है। और इस तरह से आप बना के ज़रूर यूज कीजिए। तो आप जब खाएंगे तो आपको खुद पता लग जाएगा। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।